एक बंदर मर गया है, काफी बंदर आ गए यहाँ पे। ये लेटा जो है बंदर खत्म हो गया। सूंघ सूंघ के देख रहे हैं बंदर। उसको अभी खींच के लेके गए थे बंदर को। काफी बंदर हो चुके हैं यहाँ पे और बंदर बहुत आ रहे हैं। यार जाएं तो जाएं कैसे उस बंदर के पास? काफी बंदर है, खा लेंगे। देखो उसको खींच खींच के देख रहे हैं बंदर। तो फाइनली मैं जा रहा हूँ कहीं, मैं हो रहा हूँ लेट। चलो चलते हैं। बेचारा पता नहीं कब तक पड़ा रहेगा। चलो चलते हैं।